अब हम इसे समेट रहे हैं। मियाज्म के हवाले से ट्यूबर, बेसिलिनम, ड्रोसरा, 3 दवाइयों का तज़किरा ज़्यादा रहा। ब्रायोनिया का तज़किरा कॉमन रहा, ऐसे ही है ना जी। एपिकॉक 5वें नंबर पे हमने इसका तज़किरा किया। हेपरसल्फ और एपिकॉक मेरा ख्याल है ये बराबर बराबर सब ने कहा। कास्टिकम ने भी काफ़ी दोस्तों ने इसका भी तज़किरा किया। और फास्फोरस मिस हुई है जिसका तज़किरा होना चाहिए था। एंटमटाट, स्टिक्टा, मेंथापेप, यही दवाइयाँ थी ना। अच्छा, रूमैक्स का तज़किरा भी हुआ। अब हम देखते हैं काशिफ साहब ने जो बात की ना, सबसे पहले सवाल ये करना है अब हमने मरीज को कैसे देखना है। और इस नशिस्त के बाद खांसी मसला नहीं रहना चाहिए। खांसी कहाँ से उठती है, गले से उठती है या सीने से उठती है? अच्छा, गले से जो खांसी उठती है उसकी दवाइयाँ देख लें, बड़ी आसान है। और मैं हमेशा ये पूछता हूँ गले से खांसी उठती है, मैं चैलिडोनियम देता हूँ और मैं बड़ी मरतबा इसका तज़किरा कर चुका हूँ। अगर मरीज सफरावी मिजाज है ना तो मरीज 1 दिन में ठीक होना शुरू हो जाता है चैलिडोनियम 30 में। और ये मैंने इलाज बिल मिसल पढ़े तो मिर्ज़ा ताहिर की किताब, खांसी की बहुत बड़ी दवाई है, हमने इसे जिगर से निकलने ही नहीं दिया। अगर खुश्क खांसी है और रूमैक्स की खांसी होती है यह रूमैक्स की खांसी है, यहीं से उठेगी। अच्छा, तीसरी खांसी भी गले से उठेगी और पानी पीने से कम होगी, कास्टिकम का तज़किरा हुआ जी, गले में खराश के साथ। चौथी खांसी भी गले से उठेगी, एलम सीपा। एलम सीपा में जो ही बलगम गिरेगी हलक में खांसी उठेगी। अच्छा, इसकी खांसी ऐसे होगी जैसे गला फट रहा है, गला फाड़ खांसी, और वाकई ऐसे महसूस होगा अगर मरीज ने ज्यादा खांसा तो इसका गला फट जाएगा। और ये एलम सीपा काम करती है। यहां ये 4 दवाइयां गले की हो गई जी। 5वीं दवाई ड्रोसरा भी गले में काम करेगी, यहां से अगरचे उठेगी लेकिन उसकी खांसी इतनी शदीद होगी, मैं मरीज से ये कहता हूँ खांसी छोटी छोटी आती है, बड़ी आवाज में बड़ी आती है, आवाज नहीं बड़ी है, लगातार आती है, ब्रेकें फेल हो जाती हैं खांसी की, आ ही जाएगी ना। और खांसते खांसते मरीज कहे होगी और आवाज निकालेगा, ये ड्रोसरा के आखिर में ये आवाज निकलेगी और पहली डोज से फर्क पड़ेगा। क्योंकि हम गले की खांसी की बात कर रहे हैं, बच्चे के गले पड़े हुए हैं और बार बार उसे खांसी होती, फिर ठीक होता, ब्रेटा कार्ब देनी पड़ेगी, वो ब्रेटा कार्ब के बगैर फिर ठीक नहीं होगा। उसका गला दर्द कर रहा है, साथ खांसने से सर में चोट उठती है, पुरखून है तो बेलाडोना देनी पड़ेगी और बेलाडोना की खांसी तेज होगी और खुश्क होगी। ये गले की खांसी के हवाले से कोई चीज रह जाए तो जरा गौर कर लीजिएगा। मेरा ख्याल है मैं जो मेरी याददाश्त में यही आमतौर पर रोजमर्रा में यही होता है। अब आता है सीने में खांसी उठती है। अच्छा, सवाल फिर वही है, काशिफ साहब ने जो तरतीब दी है इस तरतीब को नजरअंदाज अगर आप करेंगे तो बहुत लंबे सवाल करना पड़ेंगे और दवाइयां फिर तजवीज नहीं होगी। खांसी खुश्क है या बलगमी है? अच्छा, मरीज को खुश्क खांसी है तो मेंथापेप दे दें, बगैर अलामत के दे दें, आपके बहुत सारे केस निकल जाएंगे 2 से 3 दिन में। और ये ज्यादा अरसा नहीं देनी, 4, 5, 6 खुराकें देनी। और यकीनन ये जो आपने दवाई दी है उसके साथ मेंथापेप 30 में दे दें, 6 खुराकें दे दें, बकाया दवाई के साथ सुबह दोपहर शाम, ये आपके बहुत सारे केस निकलेंगे बगैर अलामत के। अब खुश्क खांसी है और मरीज के खांसने से बाएं तरफ दर्द होता है और मरीज ठंडा पानी पसंद करता है। बाएं तरफ लेटना मुश्किल होता है, दर्द भी बाएं तरफ है, लेटना भी मुश्किल है, तो फास्फोरस देंगे। दाएं तरफ दर्द ज्यादा होगी तो ब्रायोनिया देंगे, और ब्रायोनिया में खांसी यहां होगी, दर्द, मुंह खुश्क और कड़वा और सर में चोट होगी। बेलाडोना के यहां चोट नहीं होगी, सिर्फ सर में होगी चोट, ब्राई नहीं होगी जी। अब खुश्क खांसी ही है और मरीज सांस की तंगी का शिकार है, साथ खांसने से सांस भी तंग होता है, बेचैन बेकरार भी है, आर्सेनिक दे दें। मरीज कमजोर है तो साथ काली फास में अक्सर इस्तेमाल करता हूं, मैं हमेशा कहता हूं, मैं अपनी प्रैक्टिस की बात करता हूं, मरीज कमजोर है आर्सेनिक के साथ मैंने काली फास देनी है और उसके सांस के मसाइल और बहुत सारे मसाइल ठीक होंगे। आर्सेनिक सिम्टम पे देंगे रात को ज्यादा। खांसी
मरीज सुबह उठता है तो शुरू हो जाती खांसी, तो हम क्या करेंगे, हम उसके लिए नक्सुमेका दे देंगे। सुबह के टाइम खांसी, मरीज स्टिक्टा देंगे रात को ज्यादा और सुबह के वक्त ज्यादा। काशिफ साहब ने कह दिया ये बलगमी खांसी में एंटम टाट, नेट्रम सल्फ में बाईं तरफ दर्द होगा खांसने के साथ और बलगम खारिज होगा। काली बाइक्रोम गाढ़े बलगम में इस्तेमाल करेंगे। कभी बलगम सफेद है, कभी पीला है, कभी तो पल्सरेटिला दे देंगे। और बलगम पीले रंग का है, साथ उसमें स्मेल आ रही है, सैंगुनेरिया दे देंगे। और बलगम आवाज आ रही है, इखराज नहीं हो रहा, एंटम टाट दे देंगे। तो जहांजेब भाई ने जिस तरह कहा कि बलगमी खांसी और खुश खांसी ये तफरीक करके ट्यूबर और बेसिलिनम दे देंगे। आसान है ना। और आजकल कह रहे हैं खांसी नहीं रोक रही, यहां से बात शुरू हुई थी ना। अगर कोरोना के बाद है तो मैं तो कोरोना का नाम सुन के दे देता हूं कालीफास 200 डेली। अगर उसके असरात बकिया मौजूद हैं और उसने कमजोर किया हुआ, बेसिलिनम तो देंगे ना। यकीन जानिए मैंने इतना केस निकाला है ना इससे। आप देखें जहां कोरोना की हिस्ट्री मौजूद होगी वहां कमजोरी मरीज महसूस करेगा, और कमजोरी कालीफास की अलामत है। हम अलामत को भी नजरअंदाज नहीं कर रहे और साथ सिम्टम पे बेसिलिनम देने के बाद ये देते हैं, आपके बड़े केस निकलेंगे जी। मैं 200 में डेली देता हूँ, मैं तो 200 में डेली देता हूँ। डॉक्टर साहब बड़ा काम करती है। अब ये होगी तरतीब सारी खुश्क और बलगमी खांसी। इसमें कुछ चीजें रह भी गई होंगी क्योंकि हम वो अपनी यादाश्त के हवाले से बात कर सकते हैं। अगर कोई इसमें आप कोई बात रह गई तो वो शामिल कर दें, तो फिर इससे आगे बढ़ जाते हैं। थोड़ा सा फास्फोरस हो गई है, फास्फोरस की अलामत तो शाम को बढ़ती है, रात को बढ़ती है, बोलने से बढ़ती है। बाएं तरफ उसके दर्द होगा, बाएं तरफ लेटा नहीं जाएगा। उसके अलावा भी शाम को बढ़ने भी पक्की खांसी है। अच्छा, फिर ये तो दमे की तरफ जाना पड़ेगा ना। खांसी, हाँ खांसते हुए दर्द होना, कोलों में दूर के अज़ाब में कास्टिकम की अलामत होगी। ये खांसते यहाँ पेशाब के भी वो होगा कि खराज हो जाएगा। और अगर हम इतनी अद्वियात याद कर लें तो मेरा ख्याल है ये खांसी के लिए बहुत हैं और ये बहुत आसान तरतीब है। अब बच्चों के हवाले से इससे थोड़ा सा मुख्तलिफ होता है। हमने मेरा ख्याल बड़ों की बात की है। अब बच्चे जो छोटे, यहाँ ड्रोसरा ज़्यादा काम करेगी और छोटे बच्चों के हवाले से एपिकॉक बहुत काम करेगी। अब बच्चे से तो हम बंदा नहीं पूछ सकता कि इसे मतली हो रही है या क्या है। बच्चे के मुंह में अगर थूक आ रहा है, लुआब आ रहा है झागदार, तो ये एपिकॉक की अलामत है। उसके होंठों के ऊपर झाग सी होगी, थूक होगा झागदार। और अगर ये मौजूद है तो आप एपिकॉक दे देंगे। बच्चा कमज़ोर है, सीना उसका काफ़ी आवाज़ें आ रही हैं तो एंटम टाट दे देंगे। बच्चे का नाक बंद है, सर पे पसीना, तो एंटम टाट की बजाय आप संबुकस नाइग्रा दे देंगे। अगर संबुकस नाइग्रा से केस ठीक नहीं हो तो फिर हाइपरसल्फ पे आ जाएंगे। ये रोज़मर्रा की प्रैक्टिस है जहां हमारे केस फंसते नहीं हैं और ये बड़ा आसान भी है और मुश्किल भी नहीं है। और बार बार उसे एलर्जी खांसी शुरू होती है, थोड़ा सा अगर सिगरेट के धुआं तंग करता है, खांसी शुरू होती है तो इग्नेशिया दे देंगे। और अगर मरीज को खुशबू और ये चीज़ें तंग करती है तो हिस्टामाइन 1M, ये अगर हम रिपीट करते रहें तो ये केस भी हमारे एलर्जी वाले भी निकल जाएंगे। मेरा ख्याल है हम खांसी पे तकरीबन अपनी गुफ्तगू जो है ना वो तरतीब दे सकते। किसके? दिल के अमराज के साथ अगर खांसी है तो स्पॉन्जिया काम करेगी सबसे ज्यादा। नाजा को नजरअंदाज नहीं करना, स्पॉन्जिया सबसे बेहतर काम करेगी वहां जी। 200 में देंगे, 200 में देंगे जी।